ये जो मॉडल है हेवी ड्यूटी है उससे ज़्यादा, ये है 1400 वाट का मशीन, 140 बार का प्रेशर जनरेट करता है, 100% कॉपर वाइंडिंग है। इसका एडिशनल फीचर ये है, इसमें आपको ये नॉब दिया हुआ है प्रेशर एडजस्ट करने के लिए। ये चारों नोजल मिलने वाली है आपको साथ में, पाइप वगैरह सारा सेम है, 10 मीटर ब्रेडेड पाइप है, हेवी ड्यूटी गन है विद ब्रास नोजल एंड एक्सटेंशन। इसका जो हमने प्राइस लॉन्च किया है स्पेशली ओनली फॉर दिस वीक वो है 9200 रुपीज़। ऑल ओवर इंडिया फ्री डिलीवरी है हमारा। ऑर्डर बुक करने के लिए इस वीडियो का स्क्रीनशॉट लीजिए और दिए हुए नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए। थैंक यू।